पिछले साल सितंबर दे विच उहदे ते 6 करोड़ रुपए का खर्चा आया। 3.5 घंटे बहस हुई, 17 बुलारे बोले, चीफ मिनिस्टर 2 बार बोले। ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਸ਼ਨ ਦਾ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਲੋਟਸ। ਤੁਹਾਡੇ 8-9 MLAs ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾ ਕੇ ਬਿਆਨ ਲਿਖਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੇਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਲੇਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ BJP ਦਾ ਲੀਡਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ MLAs ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ 25 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 50 ਕਰੋੜ ਤੱਕ ਦੀ ਔਫਰ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਫਿਰ ਸਾਹ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਅਲੋਂਗ ਵਿਦ ਕਪਲ ਆਫ ਅਦਰ ਮਿਨਿਸਟਰਸ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ DGP ਦੇ ਆਫਿਸ 'ਚ ਗਏ, ਗੌਰਵ ਯਾਦਵ ਜੀ ਦੇ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਿਮਲਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੀਰੀਅਸ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਾਇਆ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ। ਹੁਣ 9 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ATR ਪੇਸ਼ ਕਰੋ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਐਕਸ਼ਨ ਟੇਕਨ ਰਿਪੋਰਟ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ 6 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਟੈਕਸ ਪੇਅਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਹੋਇਆ, 3.5 ਘੰਟੇ ਬਹਿਸ ਚੱਲੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ। ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਇਹ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਜਾਏਗੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ 9 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ 90 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ 9 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ FIR 'ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੀ ਕਰਾ ਦਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੀ ਟੋਟਲ ਫਾਰਸ, ਟੋਟਲ ਫਰੋਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ। ਇਹ ਈਵੈਂਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਫਿਲਮ ਫੇਅਰ ਅਵਾਰਡ ਹੋ ਗਿਆ, IFA ਦੇ ਅਵਾਰਡ ਹੋ ਗਏ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਈਵੈਂਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ, ਉਸ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰ ਕਿ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਆਪਣੇ ਏਰੀਏ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਨਹਿਰਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਸੂਇਆਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਏਰੀਏ ਦੀ ਗੱਲ ਰੱਖਣੀ ਹੁੰਦੀ। ਉਸ ਕੁਐਸਚਨ ਆਰ ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਵਾਸਤੇ 15 ਦਿਨ ਦਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਸਵਾਲ ਦੇਣੇ ਹੁੰਦੇ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ। ਸੋ ਉਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹਾਊਸ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਅੱਜ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 0R ਹੈ। 0R 'ਚ ਅਸੀਂ ਮੈਟਰ ਚੁੱਕਣਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ NRI ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ MLA ਨੇ ਕਰ ਲਿਆ ਜਗਰਾਓਂ 'ਚ, ਜਿਹੜੀ ਬੈਂਕ ਡਿਕੋਟੀ ਹੋਈ 8.5 ਕਰੋੜ ਦੀ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਅਕਿਊਜ਼ਡ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਰਾਏਕੋਟ ਦਾ ਆਦਮੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਸਵਾਲ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ 0R 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਚੁੱਕਣਾ ਸੀ ਉਹ ਸੀ 700 ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਪੰਜਾਬ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ ਚੰਦ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਰਜੇਸ਼ ਮਿਸ਼ਰਾ ਨਾਂ ਦਾ ਆਦਮੀ, ਬ੍ਰਜੇਸ਼ ਮਿਸ਼ਰਾ ਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਟਰੈਵਲ ਏਜੰਸੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਥਰੂ ਹੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਦੀ ਅਰੈਸਟ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਸਾਹ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਧਾਲੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ NRI ਮਿਨਿਸਟਰ, ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਅਪੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਹੀ ਰੱਖੋ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨਾ ਆਉਣ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਬੈਂਕਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਮਾਪੇ ਵਿਚਾਰੇ ਇੱਥੇ ਫਿਕਰਮੰਦ ਨੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਲਪ੍ਰਿਟ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ 140 ਕਰੋੜ ਦੀ ਠੱਗੀ, 20 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਐਵਰੇਜ 'ਤੇ ਬੱਚਾ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ 700 ਬੱਚੇ ਦਾ ਮਤਲਬ 140 ਕਰੋੜ, ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। NRI ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਮਲਰ ਕੇਸ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਟੋਟਲ ਫਰੋਡ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਰਜਿਸਟਰੀ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪੇਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਪਰਚਾ ਰਾਤ 1:30 ਵਜੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਪਰਚਾ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ? ਜਿਹਨੇ ਅੱਗੇ ਪਾਰਫ ਅਟੋਰਨੀ ਜਿਹਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਇਨ ਹਾਊਸ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆਰ, ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਵੇਖੋ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਦੱਸੋ 11:30 ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਤਰਮੀਮ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਸੀ ਏਜੰਡਾ ਜਿਹੜਾ, ਇਹ 10:30 ਆਉਂਦਾ, 11:00 ਹਾਊਸ ਹੈ, ਕੀ ਅਸੀਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹਾਂ ਕੋਈ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਰੋਬੋਟਸ ਹਾਂ ਕਿ ਬਟਨ ਲੱਭੋ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਡਾ ਉਹਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਨਿਕਲਣ? ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬਿੱਲ ਆਏ ਨੇ ਜਾਂ ਮਤੇ ਆਏ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੇਜ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਸਿਰੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਕੈਮਰਾ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ SCPC ਹੈ, ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ, ਇਹ ਇੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈ,
1942 पहली बार जिहड़ा इन्हां दे विच एक एग्रीमेंट हुई वो लेट साहब बलदेव सिंह जिहड़े डिफेंस मिनिस्टर रहे ने हिंदुस्तान की आज़ादी तो बाद उन्हां दी ते सर सिकंदर हयात खान टिवाणा उदों दे प्रीमियर होंदे सी यूनियनिस्ट पार्टी सी उदों ये फैसला होया सी सिख अफेयर्स दे विच सिख गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी नूं कॉन्फिडेंस लैके फैसले होण। फिर पंडित जवाहर लाल नहरू ने 1959 मास्टर तारा सिंह जी ने फैसला किया उहदे विच भी बेसिक स्पिरिट ये सी कि कोई भी अमेंडमेंट करनी कानून च कोई मदाखलत करनी तो गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी तो बिना नहीं हो सकता। पांच बार सेंटर दी सरकारां ने इहदे ते क्योंकि इंटरस्टेट अफेयर है देखो ये मैं तुहानूं साफ तौर दस देना चाहना 1966 तो बाद जदों पंजाब ते हरियाणा वक् होए अज दे दिन भी जिहड़ी सिख साडी एस जी पी सी है पंजाब वाली उहदे विच एक यूनियन टेरेटरी का मैंबर आंदा यूटी का एक हिमाचल चो आंदा ये भी इंटरस्टेट होगी जिन्ना चिर इंटरस्टेट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब इहदे मदाखलत नहीं कर सकती। मैं ना राय दित्ती सी कि 2019 दे विच जो कांग्रेस की गवर्नमेंट सी असीं अपने मैंबर्स दे जरिए एक पेशकश कीती सी इत्थे मता कीता सी जिहड़ा एस जी पी सी नूं गया सी कि एक टीवी चैनल नूं इहदे हक हकूक ना दो गुरु की बाणी नाल जिहड़े लोग सुनना चाहते वर्ल्ड ओवर या देश दे विच उहनां नूं सारे ही जिहड़े चैनल्स ने उहनां नूं इहदा हक दित्ता जाए। तो हुण भी मैं इहनूं राय भगवंत मान नूं इही दित्ती सी कि तुसीं सीधा पेजा जिहड़ा है सिख अदारियां नाल ना पाओ ये तुहाडा स्क्रूटनी च नहीं खलोणा ये सुप्रीम कोर्ट ने उस टाइम स्ट्राइक डाउन कर देना जो तुसीं अज हाउस कह रहे हो तुसीं मिसलीड कर दो 120-125A तरमीम नहीं की जा सकती ये तुसीं सुप्रीम को सॉरी एस जी पी सी नूं कह सकदे हो उहनां दा जनरल हाउस जे रिकमेंड करे तो फिर पार्लीमेंट को जाएगा तो तरमीम हो सकती पेचे ना सीधे पाओ। पंजाब के जिहड़े वड्डे मसले पानी का मुद्दा है पानी ग्राउंड लैवल थले बहुत जा रहा है डिवर्सिफिकेशन का किसानों का मुद्दा है ये इमीग्रेशन के फ्रॉडा का मुद्दा है ये लॉ एंड ऑर्डर का बहुत वड्डा मुद्दा है। मैं यही गल कही सी कि तुसीं बाकी तो जिहड़े ने दिब्रूगढ़ घलाते ने कभी तुसीं लिस्ट दित्ती है होम मिनिस्टर नूं जाके कि 30-32 वड्डे गैंगस्टर्स पंजाब दीआं जेलां विच ने इन्हां नूं पंजाब तों बाहर कढ़िया जाए जिहड़ियां रोज़ इत्थे वाकिया हुंदियां। मैं 3 दिन पहले आप मोगे होके आ जिथे एक सुनहरा लड़का जिहड़ा सी उहदी ज्वैलरी भी लै गए उहनूं गोली मार के ही मार गए। रोज़ फरौतियां वड्डे पैमाने ते सारे शहरां विच इकट्ठियां हो रहियां ने। सो मैं ये गल कही सी कि हुण डी जी पी वाला उहदे विच तरमीम कर लगे जिहड़ी कॉन्स्टीट्यूशन दे खिलाफ कॉन्स्टीट्यूशन ने एग्री नहीं कर ये भी तुम वेखो बाय द एंड ऑफ द डे जो कुछ अजय लैके आने लगे ये महीने नू दो महीने सारा कुछ फेल होएगा। सो इस गल कारण क्योंकि सानू मौका नहीं दिता गया असी वॉकआउट किया नाले दा वॉकआउट करके आए हो। मान साहब हुणी कह रहे ने कि 15 मिनट आए ने रौला पा के चला जाते हैं स्पीकर साहब कह रहे हैं कि इन्हों कह दो एसी लाके घरे सौ जाया करना। चलो गल इस तरह मान साहब की गल का जवाब असी स्पीकर नाल गल की ये तो असी सही महीने के कोई वार्तालाप भी नहीं करना ये हुणे ताज़ा सूर्या नमस्कार जलंधरों करके आए ने तुम समझते हो ना तो शाम तक पता नहीं इन्होंने होर की करना। सो इस गल कारण इन्हों की किसी गल का असी जवाब नहीं देना। ही इज़ अ लीडर ऑफ द आप वी ए ही इज़ नॉट आर लीडर वी आर नॉट ट्रांसफरबल टू हिम ना असी यदि कोई गल का जवाब देना चाहते। सर एक वीसी की अपॉइंटमेंट को लेकर भी कुछ अमेंडमेंट कर रही है सरकार सर उसको कैसे देखते हैं? देखो वीसी दी जे तुम वीसी नूं छड्ड लो गवर्नर कोलों ये ताकत लेना चाहते वापस वीसीज की अपॉइंटमेंट दे जिथे वो चांसलर्स ने यह चाहते हैं कि चांसलर ढा के सीएम चांसलर बन जाए गवर्नर की जगह बट ये फिर कानूनी पेज जिथे भी यूनियन ग्रांट्स कमीशन का पैसा लगता UGC का पैसा लगता सेंटर का पैसा आता वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब सीधी मदाखलत नहीं कर सकती या तो पैसा ना लो तो सीधे तौर जो मर्जी मदाखलत कर लो। यूनिवर्सिटियां तो सारिया फेल हो चुकी ने सारिया यूनिवर्सिटियां बंद होने की कतार से ने पंजाबी यूनिवर्सिटी थोड़े सामने तुम वेखो कि अनफॉर्चुनेट जी पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वो सारे साइंटिस्ट वर्ल्ड ओवर जोड़े रिसर्च बिना पैसों तो बैठे हैं जोड़ा बॉस्टन ग्रुप ना ने दिता 5 करोड़ रुपया वो भी अपने चेतियां दिता इंस्टेड ये पैसा रिसर्च वास्ते एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी दिता हों तो साढ़े साइंटिस्ट को डिवर्सिफिकेशन से काम करते। सो ये कोई भी चीज़ वेखो एक दिन का सैशन इज़ ऑफ नो यूज स्पैशल सैशन ना रखता
इनू फिर भी हुण तुसीं फिर वेख्यो इन्होंने इनू सैनेटाइज ही रखना। सैनेटाइज का मतलब होंदा सैशन अजे भी नहीं मुकाना। पिछला सैशन जिहड़ा तीन सैनेटाइज होंदा पांच सात दिन वास्ते प्रोरोग करना होंदा, हमेशा कानून यह रहा जदों सैशन मुक जांदा बिजनेस नहीं होंदा। स्पीकर साहब लिख के चीफ मिनिस्टर नूं घल्लदे, चीफ मिनिस्टर कैबिनेट दे विच लै के आंदा ते गवर्नर साहब नूं कह दिता जांदा कि सैशन खत्म हो गया, हुण जदों नवां सैशन आएगा गवर्नर को फिर इजाजत लै। ये पिछले तीन महीनों तो इनू सैनेटाइज करते हैं। सैनेटाइज का मतलब होंगे कि अजे थोड़ा मोटा कारोबार हो रहा है। जून दे पिछला होया मार्च दे विच ये हुण चुक के फिर जून च लए ने। अजे मॉनसून सैशन भी होना है, पता नहीं उस की होना। गवर्नर की परमिशन की जरूरत नहीं पड़ती ये ही। ये देखो डॉक्टर अंबेडकर साहब की तस्वीर इन्हें लाई है। डॉक्टर अंबेडकर साहब ने ही कॉन्स्टिट्यूशन के निर्माता ने, डॉक्टर अंबेडकर साहब का ही हुक्म से ये डायरेक्शन सन के सैशन हर असैम्बली हिंदुस्तान की तो पार्लीमेंट तीन बार मिलेगा। एक बजट सैशन जिहड़ा मार्च च हुंदा या अप्रैल च कई जगह पार्लीमेंट च हुंदा, एक मानसून बरसातों का सैशन जुलाई च हुंदा, एक विंटर सैशन है सर्दियों च हुंदा वो अक्टूबर या नवंबर च हुंदा। तुसीं आ सैशन तो मानसून सैशन तक खिंच के लै गए। जे तुसीं कैदा ही तोड़ना है कभी तुसीं गवर्नर ना पेचा पा लेंदे हो। पंजाब का वेखो आर्थिक तौर पर किन्ना नुकसान कराता, इन्हां पेचियां दे विचों कुछ नहीं निकलिया। पंजाब दे जिहड़े बोरोइंग राइट सी वह पहले से 39,000 करोड़ हो 21,000 करोड़ ते आ गए। RDF तुहाडा फसिया 2200 करोड़ रुपया जिहड़ा अर्बन, असी अपनी पंजाब दे विच अर्बन डिवेलपमेंट के नवे प्रोजेक्ट्स से लगा सकते सी, वह भी पैसे फसे ने। 1,000 करोड़ का साडा नुकसान करा दिता। जिहड़ा असी झोना ते कणक सेंटर नूं दिंदे आ उहदे 3% कमीशन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब नूं मिलदा, वह 2 करती है। भाजपा नाल लड़ने, सेंट्रल गवर्नमेंट नाल लड़ना सी। मैं पहले भी ये राय दित्ती सी कि मान साहब मोदी साहब के घर के बाहर बैठो, पंजाब के राइट्स असी तुहाडा नाल हो के समर्थन करने तैयार है, बट ये समर्थन किसी का लेना ही नहीं चाहते। इन्हां दी बोली, इन्हां दी बाणी, इन्हां दे काम करन दे तरीके जिहड़े ने वो टोटली होस्टाइल ने। थैंक यू। ठीक है सर।